करता हूँ सारे खैरियत से होंगे। आज हम बहुत देर के बाद हाजिर हुए हैं, ठीक है, कुछ तकरीबन लगता है 2-3 महीनों के बाद, क्योंकि बहुत ज़्यादा मतलब कि लेट हो गया, डिले हो गया। तो जी आज फाइनली वो दिन है जिसका मुझे पता नहीं सदियों से इंतज़ार था कि मैंने अपनी गाड़ी को दोबारा रीबिल्ड करना है। मैं अपनी पुरानी तस्वीरें साथ लगा दूँगा। तो रीबिल्ड मतलब कि इसको दोबारा से तैयार करना है जिस तरह पहले हुई थी, बिल्कुल लश बश की कंडीशन में। इसलिए सबसे पहले मैं आपको उसकी कंडीशन दिखा देता हूँ। डिग्गी हुई है, गोन पीछे से बिल्कुल फारग हो गई है। ये किट की उतरी हुई थी वो टूट चुकी है, ठीक है। और उसके अलावा ये बम्परों की सेटिंग है, लाइट एंड नहीं डलवानी है, और बाकी डिटेलिंग वगैरह होगी वो खुद ही कर देंगे। और ये फेंडर है, इसका भी कंफर्म नहीं मैं करवाता हूँ कि नहीं, बाकी ये बम्पर वगैरह बिल्कुल ओके हो जाएंगे, बिल्कुल अच्छी कंडीशन। तो ये भी पार्ट 1 है, ठीक है। तो इसके अंदर सिर्फ पेंट जॉब होगी, बाकी के जो काम है वो अगली वीडियोस में आते रहेंगे साथ साथ। और ये हमने तकरीबन इसको अपनी बर्थडे से पहले कंप्लीट करना है, जो कि 5 दिन का टाइम है बस हमारे पास। अब इसके लिए हमें बम्पर लोड करना पड़ेगा जो नया लिया हुआ गाड़ी, तो वो जाके दिखाता हूँ आप। तो भाई लोड कर लिया इसको, अब चलते हैं वर्कशॉप पे जो कि बिल्कुल ही पास है हमारे। उसका बेनिफिट हमें ये है कि जब मर्जी चाहें घर आ जाए, जब मर्जी चाहें वापस चले जाए, ठीक है। तो ये देख लिया बम्पर लोड किया हुआ है। अब उसको ध्यान से चलाना था कि जाते जाते किसी के अंदर ना लगे और किसी को नुकसान ना हो हमारी वजह से, अच्छे शक्ति का मुजाहरा करते हुए। और बस बाकी यहाँ पे जाके आपको दिखाता हूँ। तो यार इसकी बिल्कुल सेट कंडीशन देख के आप कहेंगे कि इसके साथ हुआ क्या है गाड़ी के साथ। जब मतलब कि मेरा ये कहने का है कि पहले बिल्कुल ओके थी, ठीक है, मैं बहुत ज़्यादा मतलब कि साफ सुथरी रखी हुई थी मैंने, बाद में एकदम एक हवा कबाड़ जैसे इसकी हालत बन गई। वो सीन ही है कि भाई ये गाड़ी खड़ी रही, ठीक है, मेरी सुपरविजन में नहीं रही, और चलाते थे, मतलब कि केयर वगैरह नहीं थे करते इतनी, और कुछ नाम के भाई में इतनी हिम्मत थी केयर करने की। तो यार अभी हम घर आए हैं वापस नाश्ता करने के लिए, और क्योंकि 100 बजे उठे थे फ़ौरन चले गए। उसने 10 बजे का टाइम दिया था और हम 11 बजे 100 बजे उठे थे। तो गाड़ी दे के उसका इधर मैं साथ वीडियो लगा दूँगा, खड़ी करके सारी चीज़ें खोल के लाइटें जिसको देनी थी उसको दे दी, और टेंटर के पास खड़ी कर दी, उसमें उसकी मिठाइयाँ वगैरह शुरू कर दी हैं। तो बाकी इंशाल्लाह शाम तक उसकी क्या कहते हैं बेस वगैरह कवर हो जाएगी। उसके बाद अगर कल बारिश ना हुई तो पेंट हो जाएगी, ना होगी अगर बारिश तो फिर इसको मैं नेक्स्ट पे लेके जाना पड़ेगा, यानी कि अगले दिन पे, क्योंकि इतनी जल्दी नहीं, अगर बारिश वाले दिन में पेंट कर देना तो पेंट सारा ख़राब हो जाएगा। जितने पैसे लगाए हैं सारे वेस्ट होते हैं। तो इसलिए अब नाश्ता वगैरह हमने कर लिया, क्योंकि मैं इतने अमीर नहीं कि बैठ सके रहे, सारे पैसे इस पर लग गए हैं, तो इसलिए घर से नाश्ता कर लिया। और आधे घंटे बाद मैं जाता हूँ उधर, सारा फ्रेश वगैरह हो गया, मिलते हैं फिर उधर जाके। भाई लोगों ये लाइट्स फिट हो गई हैं इसके अंदर बिल्कुल।
बिल्कुल न्यू कल की वीडियो में लगा दूंगा। पूरा एक दिन लगने के बाद हम इस नतीजे पर पहुँचे हैं कि बम्पर की मंजाइयाँ 50% हो गई थी। ठीक है, जो मेन काम था ना गाड़ी की पैकिंग का, जो मेन काम था जी ये चीज़ ना आपके भाई का दिल ले गई है। बम्पर हमने फिट करवा लिया, सुबह इसकी बेस तैयार होगी और इसे क्या कहते हैं पेंट कर दिया जाएगा। और इसी तरह दूसरी साइड का शीशा दिखाता जाऊँ तो मैं आपको दिखाता हूँ 1 मिनट। ये देखें, तो भाई इधर हम व्लॉग को करते हैं एंड। ये देखें इसे मिले ये है रोबोट। ठीक है, तो बाकी आधा कल जब काम कंप्लीट हो जाएगा गाड़ी का तो तब आपको दिखाऊंगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।